नमस्कार दोस्तों, मैं उज्ज्वल खत्री। आज मैं आपको दिखाऊंगा बहुत ही अच्छा नया फ्रेश लॉट आया है पोखराज और नीलम का। चलिए दोस्तों दिखाते हैं। ये देखिए, हमारे खत्री जेम्स में आपको बहुत ही अच्छा क्वालिटी का पोखराज वगैरह नीलम वगैरह सब मिल जाएगा। ये देखिए इसमें कितना अच्छा क्वालिटी का है और ये पूरा फ्रेश लॉट है। अगर आपको लेना हो पोखराज नीलम या कोई भी जेम स्टोन तो खत्री जेम्स में आइए, आपको एकदम फ्रेश लॉट से और बहुत ही कम दाम पे मिल जाएगा। ये मात्र 14 से 15 हज़ार के भाव का है और प्योर नेचुरल है। ये देखिए हर पीस एकदम उम्दा क्वालिटी का है, एकदम ट्रांसपेरेंसी क्वालिटी का है। देखिए चमकदार, बहुत ही सस्ता और बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का। तो चले आइए दोस्तों, खत्री जेम्स में आपको एकदम ओरिजिनल स्टोन मिलेगा। खत्री जेम्स में हमारा एड्रेस है खत्री जेम्स एंड सन्स, डाकबंगला चौराहा, पटना।